रोड का मतलब सिर्फ सीमेंट नहीं, हैवी मशीन्स का पावर शो है। एक्सकवेटर जो जमीन को रोड के लिए रेडी करता है। बुलडोजर सॉइल लेवलिंग का रियल किंग। मोटर ग्रेडर परफेक्ट स्लोप और स्मूथ बेस के लिए। रोड रोलर रोड को स्ट्रॉन्ग और कॉम्पैक्ट बनाता है। एसफॉल्ट पेवर ब्लैक टॉप रोड का हीरो। डंप ट्रक मटेरियल सप्लाई का बैकबोन। ये मशीन्स ना हो रोड भी न बने। फॉलो फॉर सिविल इंजीनियरिंग।